एक गांव में एक पुराना कुआं था। गांव वाले कहते थे कि रात में उसके पास मत जाना। एक रात एक आदमी हिम्मत करके उस कुएं के पास चला जाता है। उसे अंदर से पानी गिरने की आवाज सुनाई देती है। वो कुएं में झांक कर देखता है, अंदर बहुत गहरा अंधेरा होता है। अचानक कुएं के अंदर से किसी के हंसने की आवाज आती है और दो चमकती हुई आंखें दिखाई देती हैं। तभी कुएं के अंदर से आवाज आती है, पानी पीने आए हो या मेरे साथ नीचे रहने।